जंगली जानवरों की असली आवाज जो आज आप पहली बार सुनोगे, क्योंकि मूवीज में दिखाने वाले आवाज दरअसल असली होते ही नहीं थे, उसे बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाता था। तो उसे जानने से पहले तुमसे केवल एक लाइक और चैनल को एक सब्सक्राइब चाहिए। तो देखो, सबसे पहले पूमा, इसकी ओरिजिनल आवाज कुछ ऐसी है। नंबर 2 लायन, इसे मूवीज में और बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाता है। नंबर 3 लेपर्ड, इसकी ओरिजिनल आवाज बहुत खतरनाक है। नंबर 4 ब्लैक पैंथर, इसकी आवाज से लगता है ये कच्चा चबा है।